सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। देखो गाइस, मेरा चप्पल देखो, मेरा चप्पल कहाँ घुस गया, ये भी टूट गया गाइस। सो हे गाइस, और आज हम लोग यहाँ पे खेती ख़त्म किए हैं और अभी हम लोग वापस जा रहे हैं। मैं और मेरा दोस्त ये जूना मसा और मेरा जीजू लोग आगे चला गया। छोटा जीजू का सारा गया था, थोड़ा उसका 2-3 दोस्त भी था सब में। गाइस, जो किटी जाते हैं ना वही ये प्रॉब्लम को समझेगा, कितना मुश्किल होता है ऐसा चलना। ऐसा टूट गया और यहाँ पे खा गया चप्पल। यहाँ पे चप्पल भाई लोग मिल रहा है, यहाँ पे भाई लोग पकड़ रहा है मछली। भाई मिल रहा है, देखिएगा एक बार। वाह, हिल रहा है। ओ बराबर आ रहा मिला है तो भाई लोग को। भाई हम लेके जा रहे हैं। भाई होगा, लेके जाएगा हमें, हो जाएगा नहीं होगा भाई। भाई एक बार यहाँ में देखो ना, सब लोग बहुत इंसान मेरे। भाई तेरा बॉडी देखिए एक बार, इंसान मेरे भाई। तो चलो गैस, यहाँ से चलते हैं वापस। ऋतिक रोशन में सेकंड नंबर करो जो ना है ना। बस इतना ही था आज का ब्लॉग में। बाय।